एकीकडे भारत आपल्या पद्धतीनं आपल्या शत्रूला नामोहरम करण्याचा प्रयत्न करत असताना विरोधक मात्र सरकारी प्रयत्नांची खिल्ली उडवण्याची संधी वारंवार घेताना दिसत आहेत मल्लिकार्जुन खरगे असोत की इतर काँग्रेस समर्थक त्यांच्याकडून केंद्राला सातत्यानं टोमणे मारणं सुरू आहे अशामुळे विरोधक पाकिस्तानचे लाडके झाले आहेत आणि भारतात या विरोधकांची पद घसरत चालली आहे काँग्रेसचे अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खरगे यांनी पहलगाम हल्ल्याच्या निमित्तानं पंतप्रधान नरेंद्र मोदी यांच्यावर टीका केली हल्ल्याचा तपशील मोदींना ठाऊक होता म्हणूनच मोदींनी काश्मीरातला आपला दौरा टाळला असा दावा दस्तूर खुद्द मल्लिकार्जुन खरगे यांनी केलाय खरगे यांच्याकडे ही माहिती असूही शकते ती खरी आहे का नाही हे तपासण्याच्या साठीची ही वेळ आहे का आणि हा दावा करण्याची ही वेळ आहे का असा प्रश्न या निमित्ता उपस्थित केला किया जब इंटेलिजेंस लोग आपकी रक्षा के लिए कहते हैं आप जाना मुनासिब नहीं है तो आप वही बात अपने इंटेलिजेंस लोगों को सिक्योरिटी को वहां के पुलिस को वहाँ के बॉर्डर फोर्स को आपने क्यों नहीं तला दिया और क्यों ये क्यों सुरक्षित लोगों का नहीं किया? प्रधानमंत्री के बारे में ये बोलना कि वो नहीं गए कश्मीर क्योंकि उनको मालूम था हमला होने वाला है इससे बड़ा कोई गैर जिम्मेदारना वक्तव्य हो सकता है क्या हमले के तीन दिन पहले ही वहाँ इंटेलिजेंस रिपोर्ट मोदी जी को भेजा था और उसी मोदी जी ने कश्मीर जाने का प्रोग्राम कैंसल किया था ये मैं एक पेपर में पढ़ा जो आदमी लोग जिनकी हत्या हुई उन्होंने जो बताया उनके रिलेटिव्स लोगों ने जो बताया उनके ऊपर संशय लेने का काम भी कांग्रेस के नेता कर रहे हैं पंत प्रधान जी की भूमिका के ऊपर टिका टिप्पणी कर रहे संशय ले रहे ये गलत है कांग्रेस ने इसी तरह की बातें नहीं करना चाहिए देश के लिए सरकार के साथ रहना चाहिए दरमान पहलगाम चा दहशतवादी हल्ला अतिरेक धर्म विचार बड़ी घर प्रचार ज्यादा महिला त्या हिमांशी विनय नरवाल हिचं सांत्वन करण्याच्यासाठी लोकसभा विरोधी पक्षनेता राहुल गांधी पोहोचले विशेष म्हणजे पतीच्या निधनानंतर अवघ्या काही दिवसातच हिमांशीनं आपली भूमिका अचानक बदलली तिच्या नवऱ्याचा मृत्यू धार्मिक वादात ओढू नका असं वक्तव्य तिनं केलं त्यामुळे हिमांशीवर चहूबाजूनं टीका झाली हिमांशीच्या या वक्तव्याच्या नंतर तिला आणि फक्त आणि फक्त हिमांशीच्या सांत्वनाला राहुल गांधी पोहोचल्यानं आश्चर्य व्यक्त होत आहे विपक्ष राहुल गांधी जी आज करनाल गए और शहीद विनय नरवाल जी के परिवार से उनकी पत्नी से मिले उनको ढांढस बंधाया उनको विश्वास दिलाया कि ये देश उनके साथ है इससे पहले वो शहीद शुभम द्विवेदी जी के परिवार से भी मिले थे इसके पहले वो कश्मीर भी गए थे और वहां पर घायलों से अस्पताल में मिले थे और लोकल लोगों से मिलकर उनकी समस्या उनका दर्द समझा था और उनको भी हिम्मत दिलाई थी के केवल कांग्रेस का मुद्दा है अशातला भाग नहीं तर दुसर बाजूला कांग्रेस आघाड़ीत एक घटक अरविंद केजरीवाल सुध्धा अचानक वेगड़ वर्तन कराखल है भारत युद्धाच्या तयारीत असताना केजरीवाल राजकारणात गुंतले आहेत त्यांच्या ताब्यात असलेल्या पंजाब सरकारनं दिल्लीचं पाणी सोडून टाकलंय दिल्लीकरांवर केजरीवालांच्या या वागण्यामुळे जलसंकट आलं आहे केजरीवालांच्या विरोधात नवी दिल्लीच्या भारतीय जनता पार्टीनं रस्त्यावर उतरून आंदोलन केलं केजरीवाल जी दिल्ली के हक का पानी पंजाब सरकार को छोड़ने नहीं दे रहे हैं बल्कि आप देख रहे हैं रोज ही 15 परसेंट कम पानी दिल्ली को दिया जा रहा है आपके माध्यम से कहना चाहूंगी कि माननीय अरविंद केजरीवाल जी ये घटिया राजनीति बंद करिए दिल्ली वासियों ने अपना लोकतांत्रिक अधिकार दिखाते हुए भाजपा की डबल इंजन की सरकार का यहाँ पे चयन करा था दिल्ली वासियों से प्रतिशोध लेना बंद कीजिए और दिल्ली के हक का पानी पंजाब सरकार से कह के छुड़वाइए ये जो नीति है इसने कई सवाल खड़े किए हैं क्योंकि इस समय पहलगाम के आतंकवादी घटना के बाद भारत ने सिंधु नदी का पानी रोका है तो क्या वो सिंधु नदी का पानी पाकिस्तान आतंकवादी समर्थक जो है उसके लिए रोका भारत अपनी कार्रवाई कर रहा है तो आप क्या उनके समर्थन में तो नहीं दिल्ली और हरियाणा का पानी रोक रहे हैं और ये सवाल उठ रहा है हम सड़कों पे हैं और दिल्ली की जनता की सवाल का जवाब चाहेगी अरविंद केजरीवाल के इस कृत्य को हम जन जन तक घर घर तक पहुंचाए पाहत रहा फक्त जय महाराष्ट्र